फिजिक्स का कोई लेक्चर हुआ है अभी तक आपका? नो सर, लास्ट वीक इंट्रोडक्टरी था तो हम लोग ने वेक्टर्स का बेसिक स्टार्ट किया था, काइंड ऑफ. सर डिड ही स्टार्ट विद वेक्टर ऑनली? नो सर, नो सर, दिस इज आवर फर्स्ट लेक्चर फर्स्ट ओनली. लेक्चर. नो, द थिंग इज इफ इट वाज नो वेक्टर ऑनली देन आई विल स्टार्ट विद अदर चैप्टर. सर, इट वाज सर, नॉट नो वेक्टर, सर. इट वाज नॉट वेक्टर, बस जनरल ओके. नथिंग वाज, वी हैड वन लेक्चर बिफोर दिस दैट वाज लाइक इंट्रोडक्शन. यू डिड समथिंग ऑफ इलेक्ट्रिसिटी एंड देन टोल्ड दैट वी विल बी ट्राई स्टार्टिंग कंप्लीटली न्यू. इट वाज जस्ट बेसिक इंट्रोडक्टरी सेशन एंड डाउट सॉल्विंग थिंग. ओके, फेयर एनफ. जस्ट लिसन टू मी. Initially, how many of you have attended bridge course lecture or none of you? Sir, I did. In my, yes, sir. So have you attended my calculus lecture? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. How many of you are this kind? I mean, those who have attended. 4, 5, 6, 7. Okay. Fair enough. So sir might have given you introductory lecture regarding how this physics is going to be and all. I will be starting with a chapter known as vectors, right? Yes, sir. Am I clear to you? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. So yes. I will be starting this particular chapter, vectors, and sir will be taking that calculus part. We'll start with calculus part. So now, to start with, you should have a basic knowledge of trigonometry, which I suppose you already having. So first half an hour, I'll take revising those concepts of trigonometry, which is very much required for this particular chapter known as vector algebra or vectors. Clear? Yes, sir. Yes, sir. तो सबसे पहले मुझे बताओ एंगल बंद करिए. सॉरी, किसी ने कुछ कहा? नहीं. सबसे पहले बताओ एंगल किसको कहते हैं? यू माइट हैव हर्ड अबाउट एंगल सिंस क्लास 6th 7th. सर, एंगल इज द अमाउंट ऑफ रोटेशन. द मेजरमेंट ऑफ एंगल बिटवीन इनिशियल रे एंड टर्मिनल रे. एंगल इज एंगल. Just think before you escape. Before sir, you measurement escape. Between terminal line and amount of rotation from the initial ray to the terminal ray. कहाँ आ गया? Ray बिना ray का angle नहीं होगा क्या? अच्छा चलो छोड़ो. Mathematically बताओ theta angle किसको कहते हैं? Language का definition तो ठीक है. You might not be able to give in proper way that I can understand, but mathematically theta kaise kisko hai? The space between two lines intersecting. Yeah, space. Space between two line ko area bol sakte hain. Intersecting lines. Haan haan, intersecting line ke beech ke space ko हम लोग एंगल क्यों बोलेंगे? फंडामेंटल तुम लोग भूल गए हो लगता है. द अमाउंट ऑफ रोटेशन बिटवीन द टर्मिनल्स. नो बेटा, फर्स्ट ऑफ ऑल आई सेड फॉरगेट अबाउट दिस लैंग्वेज बेस्ड डेफिनेशन. वो तो मैं चलो बताऊंगा थोड़ी देर बाद. मैथमेटिकली थीटा एंगल किसको बोलेंगे? सर, द एंगल व्हिच लाइन मेक्स विद द हॉरिजॉन्टल एक्सिस. सर्कल का पेरीमीटर कितना होता है? 2πr. कैसे मालूम कि 2πr होता है? सर्कल का पेरीमीटर 2πr ही होता है, आपको कैसे पता है? सर, वो रेडियन से डिराइव किया. क्या डिराइव किया है? सर, वो रेडियन से डिराइव किया है. कुछ रेडियन से डिराइव किया है. देखो, बचपन में तुम लोगों ने पढ़ा होगा, वो भूल जाते हो. क्लास 6th में 7th में जब पहली बार एंगल आया होगा तो ऐसा, ये एंगल थीटा है. दिस इज रेशियो ऑफ
this radius and this arc length. याद है arc length L और R का जो रेशियो होता है ना, इस रेशियो को एंगल थीटा कहते हैं. याद आया कुछ? ऐसा कुछ पढ़े थे? Yes, sir. सबको याद आ गया? Now, yes, sir. As far as measurement of this angle is concerned, there are two units. There can be infinite units, that's not an issue. But a standard unit is radian, जिसको हम लोग SI unit कहते हैं. And another unit which is very common in use and you people are using since quite a long time is degree. रेडियन और डिग्री में क्या रिलेशन है सर? 180 degrees by radian. Very good. So this 180 degree is called pi radian. अब सोचो कि अगर ये सर्कल पूरा हो जाएगा तो ये आर्क लेंथ क्या कहलाएगा? पेरीमीटर होगा. और उस केस में एंगल मेड विल बी 360 डिग्री और 2 पाई रेडियन. तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से पेरीमीटर इज 2 पाई आर आ गया. Am I clear to all? Yeah. Yes, sir. No, sir, can you explain again? What I said, had it been a complete circle, in that case, this arc length would have been perimeter, right? So perimeter upon radius is equal to, in that case, total angle is 360, which is 2 pi. So 2 pi. So perimeter is 2 pi r. Am I clear? Yes, sir. Okay. Now, second point. You all might have heard of trigonometric ratio, sine theta, cos theta, tan theta and all. Yes, sir. Yes, sir. Very good. Sine theta kya hota hai? Opposite upon hypotenuse. बहुत बढ़िया, सबको आता होगा. अग्री. इसमें से 0 डिग्री, 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री, ये सब वैल्यूज भी आपको आते होंगे. यस सर. साइन 60 2 3 upon 2 3 by 2 cos 60 1 by 2. वेरी गुड, एकदम तुम लोग सब आता है तुम्हें. चलो. So these all are defined for a right angle triangle, right? Yes, sir. There is a Pythagorean triplet 3 4 5 which is very commonly used. Yes, sir. मैं आपको जस्ट याद करने के पॉइंट ऑफ व्यू से कह रहा हूँ क्योंकि आपको अभी तक 0 डिग्री, 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री एंड 90 डिग्री only these five values of any trigonometric ratio याद है? Yes, sir. अगर आप ये वाला ट्रायंगल याद कर लेते हो तो दो और डिग्री इसमें इंक्लूड हो जाएगा. ये 3 4 5 का पाइथागोरियन ट्रिपलेट में ये एंगल एग्जैक्टली तो नहीं बट ऑलमोस्ट 37 डिग्री और ये 53 डिग्री होता है. तो ये अगर आपको याद है then now you are having sine 37 degree. कितना होगा? 3 upon 5. Cos 37 degree? 4 upon 5. Very good. Sine 53 degree? 4 upon 5. And cos 37, cos 53 degree? 3 upon 5. इसी तरह tan, cot, sec, cosec सब बता सकते हो. तो इस चैप्टर में आपको सो मेनी टाइम्स यू माइट बी डीलिंग विद 37 एंड 53 डिग्री इन फिजिक्स. नाउ ऑनवर्ड. तो ये दोनों की वैल्यू आपको याद रहे, ये जरूरी है. ठीक है? यस यस. जल्दी से इसको कॉपी कर लो फिर आगे बढ़ते हैं.
आगे बढ़ो. यस सर. यस सर. यस सर. कुछ ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज हैं जो आपको याद होगा, जैसे साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा इज वन. यस सर. यस सर. वन प्लस टैन स्क्वायर थीटा इज सेक स्क्वायर थीटा. यस सर. यस सर. बताने की जरूरत नहीं है. नो सर. साइन ए प्लस बी. ये नहीं याद होगा सर. साइन ए कॉस बी प्लस कॉस ए साइन बी. वेरी गुड. साइन ए कॉस बी प्लस कॉस ए साइन बी. Had it been minus over here, यहां भी माइनस आ जाएगा. इसी में ए और बी को अगर थीटा लिख दो तो साइन टू थीटा यू विल गेट टू साइन थीटा इंटू कॉस थीटा. Isn't it? Yes. Another one, cos A plus B. मालूम है किसी को? साइन एंड कॉस बी माइनस कॉस ए साइन बी. नहीं. कॉस ए कॉस बी प्लस कॉस माइनस साइन ए साइन बी. साइन ए साइन बी. अगर यहां पर माइनस है तो यहां पर प्लस है. ट्रिग्नोमेट्री में अगर टेंथ में नहीं पढ़े हो इसको तो आप लोगों को मैथ में ट्रिग्नोमेट्री सर पढ़ाना शुरू कर दिए होंगे, उसमें ये सब आपको आ जाएगा. अभी मुझे जस्ट इतना जिससे आपका फिजिक्स में रुके नहीं इसके लिए लिख देता हूं. नाउ कॉस टू थीटा, यहां से मुझे फॉर्मूला मिल गया कॉस स्क्वायर थीटा माइनस साइन स्क्वायर थीटा, है ना? यस सर. इसी को ऐसे भी लिख सकते हैं, कॉस स्क्वायर को वन माइनस साइन स्क्वायर कर देंगे तो कॉस टू थीटा इज वन माइनस टू साइन स्क्वायर थीटा. यस सर. क्या इसको ऐसे भी कह सकते हैं, साइन स्क्वायर को वन माइनस कॉस स्क्वायर कर दें तो टू कॉस स्क्वायर थीटा माइनस वन. ए और बी दोनों को थीटा पुट कर दो और कॉस ए प्लस बी का फॉर्मूला लगा दो तो कॉस टू थीटा हो गया. हाँ सर. समझ आया? हाँ सर. अभी तो यहां से दो फॉर्मूला मिल गया जो बहुत कॉमनली फिजिक्स में यूज होता है. वो ये कि साइन स्क्वायर थीटा इज वन माइनस कॉस टू थीटा बाई टू एंड कॉस स्क्वायर थीटा इज वन प्लस कॉस टू थीटा बाई टू. मैथ में भी बहुत यूज होगा इसको बट फिजिक्स में कुछ शुरू से ही यूज होना स्टार्ट हो जाएगा. इसके लिए मैं ये दोनों आपको रिमाइंड कर देता हूँ, ध्यान रखिए. कुछ नया नहीं है, यहीं से मिला है. ठीक है. नेक्स्ट, और जो ट्रिग्नोमेट्री में आपको जरूरत होगी पहले इसको कॉपी कर लो फिर आगे बढ़ता हूं.
हो गया, आगे बढ़ो. यस सर. नेक्स्ट पार्ट. अब देखो सर, एक मिनट, आप ऊपर स्क्रॉल करो ना. हो गया, आगे बढ़ो. Yes, sir. अब मैं कह रहा था कि जैसे एक्यूट एंगल में तुम लोगों को 5-6 वैल्यू पता चल गई, 5-2-7 वैल्यू, 0 डिग्री, 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री, 90 डिग्री, 37 और 53, इतना तो पता चल गया. बट ऑब्ट्यूज एंगल का अगर कोई वैल्यू निकालना हो तो नहीं आता है अभी तक आपको? है ना? तो एक बार देखते हैं कि कुछ ऑब्ट्यूज एंगल के वैल्यूज हम कैसे निकालते हैं. लिखना बिल्कुल मत, सब लोग लिखना बंद करो, बहुत कॉन्सेप्चुअल है. एक बार दिमाग में बैठ गया तो कभी दिक्कत नहीं होगी, मैं बोलूंगा तभी लिखना. यहां से मैं स्टार्ट करता हूं, इसको जीरो कहता हूं. तो ये अगर जीरो होगा तो ये 90 होगा, तो पाई बाई 2 लिख देता हूं. अब हैबिट डाल दो एंगल को रेडियन में लिखने का जरा सा. ये पाई बाई 2 तो ये 180 हो जाएगा. आया ना? यस सर. हाँ सर. तो इसको पाई बोल देते हैं मान लो. ये फिर पाई प्लस पाई बाई 2, 3π/2 हो जाएगा. यस सर. ये फिर 2π हो जाएगा. घूमते चल रहा है सही सर्कल में. तो ये फिर 5π/2 हो जाएगा, है ना? ये फिर 3π हो जाएगा. ये फिर 7π/2 हो जाएगा. एंड सो ऑन सो फोर्थ. पैटर्न दिख रहा है? यस सर. सो एनी एंगल इन बिटवीन 0 to π और इन बिटवीन 2π to 5π/2, इसको हम लोग फर्स्ट क्वाड्रेंट का एंगल बोलेंगे. क्लियर? यस सर. तो यहां से मेजर करना शुरू करते हैं, इसको हम लोग फर्स्ट क्वाड्रेंट बोलेंगे. कोई एंगल जो 90 और 180 के बीच में है, इसको हम लोग सेकेंड क्वाड्रेंट का एंगल बोलेंगे. कोई एंगल जो 180 से 270 के बीच में है, इसको हम थर्ड क्वाड्रेंट का एंगल बोलेंगे. और कोई एंगल जो 270 से 360 के बीच में है, इसको हम लोग फोर्थ क्वाड्रेंट बोलेंगे. एंड द सेम स्टोरी विल कीप ऑन रोटेटिंग फॉर एनी एंगल. एम आई क्लियर अप टिल नाउ? यस सर. यस सर. आपको ये याद रखना है कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो पॉजिटिव होते हैं, पहली बात. सेकेंड क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव होता है, और डेफिनेटली साइन होगा तो उसका रेसिप्रोकल कोसेक तो होगा ही होगा, है ना?
Yes, sir. क्वाड्रेंट में टैन, टैन को एक्चुअल में टेंजेंट बोलते हैं, छोटा फॉर्म टैन है, तो टैन पॉजिटिव होता है. और कॉमन सेंस है, टैन अगर पॉजिटिव है तो कॉट होगा ही. और फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस पॉजिटिव होता है, तो कॉस को ऐसे में कोसाइन बोलते हैं, शॉर्ट फॉर्म में कॉस बोलते हैं, तो कॉस पॉजिटिव होता है. और कॉस होगा तो सेक होगा ही. तो कम से कम कोई भी ऑब्ट्यूज एंगल का वैल्यू पॉजिटिव है या नेगेटिव है ये तो बता ही सकते हैं किसी ट्रिग्नोमेट्रिक के बाद. एग्जैक्ट वैल्यू पर पांच मिनट बाद आते हैं, बट पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा ये तो बता सकते हैं अब केवल एंगल देख के. साइन 200 डिग्री पॉजिटिव होगा या नेगेटिव? पॉजिटिव नेगेटिव वैल्यू पे अब बाद में आते हैं. तो ये याद रखने के लिए जस्ट एक सिंपल सा लॉजिकल स्टेटमेंट है, ऑल सिल्वर टीप बोल दो या जो भी कहना है, ये स्कूल में रहता था बुक में, कि ऐड सुगर टू कॉफी. याद है, पढ़ा है किसी ने? सर ऑल सिल्वर टी कप्स पढ़ा है. सॉरी क्या पढ़ा है बताओ, मैं भी सीख लूं. ऑल सिल्वर टी कप्स, हाँ वो भी कह सकते हो. बट मतलब बहुत हो सकता है इसका खुद का बनाया हुआ है, तो इसको कुछ मतलब कोई भी आदमी कुछ भी बोले. तो ऐड मतलब ऑल, ए फॉर ऑल, ए फॉर ऑल, एस फॉर साइन, टी फॉर टैन एंड सी फॉर कॉफी, है ना. बहुत तरह के एब्रिविएशन जो स्टेटमेंट मन करे अपने हिसाब से बना लो, बट पर्पस से याद रखो. So all sine, tan and cos. So first quadrant में all positive, second में sine positive, third में tan positive और fourth में cos positive. Just याद रखने का तरीका है. कोई दिक्कत किसी को यहाँ तक? No sir. No sir. अब वैल्यूज पे आते हैं, वैल्यू कैसे निकालते हैं. तो पहले एक बार इसको कॉपी कर लो, फिर आगे बढ़ते हैं. इसको कॉपी कर लो.
हो गया, आगे बढ़ो सर, वन मिनट। हो गया? यस सर, यस सर, यस सर। ठीक है। अच्छा, किसी ने मैसेज किया कि हाउ डू वी नो डिग्री इज पॉजिटिव नेगेटिव, कोसेक 100 पॉजिटिव नेगेटिव। ओ भाई साहब सुनो, फर्स्ट ऑफ ऑल टेल मी 100 डिग्री विल लाई इन विच क्वाड्रेंट? Second quadrant. Now, in second quadrant, only sine and cosec are positive, rest all are negative. Yes, sir. So, yes, whosoever sir. Has asked me in chat, clear? Yes, sir. Fine. Chat में फिर किसी ने पूछा है कैसे पता करते हैं कि कोई भी trigonometric ratio positive होगा या negative होगा? जिस किसी ने पूछा है मुझे कोई एक एंगल बताओ जो तुम्हारे मन में आ रहा हो फिगर। किसने पूछा था? दीपांशु बोल बेटा। यस सर, सर अंडरस्टूड।
Understood, sure. Yes, sir. Shall I move on now? Sir, if it's something like 180 then, or a proper one, it will lie on the axis. Whatever I have said, पहले वहां तक बताओ कोई दिक्कत है? No sir. No sir. हाँ 180 exactly 180 पे कितना होगा ये सब बताता हूँ, घबराओ मत. पहले अभी जितना बताया विदाउट एक्सिस वो समझ आया ना? Yes sir. तो जब भी हम फर्स्ट क्वाड्रेंट या सेकेंड क्वाड्रेंट बोलते हैं तो फर्स्ट क्वाड्रेंट का मतलब है इंक्लूडिंग जीरो एक्सक्लूडिंग 90. सेकेंड क्वाड्रेंट का जैसे सपोज 180 पूछ रहे हो ना, तो अच्छा ठीक है उस पर दो मिनट में आएंगे, आते हैं प्रॉपरली सिखा रहा हूं तो सिखाई देता हूं, चलो तुरंत पता चल जाएगा. अब आते हैं कि वैल्यूज कैसे निकालते हैं. तो बहुत सारे रूल हैं, जैसे अगर ऊपर में a प्लस बी वाला रूल देखा है तो कोई भी एंगल है उसको 90 प्लस a प्लस बी ये सब में कर दो, बट थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग है. तो उससे आसान जो मुझे सिखाना है उसके लिए आता हूं. सब लोग ध्यान से सुनो, लिखोगे तो फिर इसमें दिक्कत में फंस जाओगे, थोड़ा ध्यान देने वाला है नहीं तो बहुत डाउट पूछते रहोगे. सब लोग सुनो ध्यान से. सपोज आई एम हैविंग अ एंगल अल्फा, सो एनी एंगल अल्फा इफ इट कैन बी रिटन एज ऑड मल्टीपल ऑफ पाई बाय टू प्लस माइनस थीटा. थीटा एक्यूट एंगल है, तो अगर किसी एंगल को हम ऐसे लिखते हैं देन फर्स्ट पॉइंट ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो बिल्कुल मत लिखना, सभी से मेरी बात समझो. देन ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो विल गेट कन्वर्टेड इंटू कॉम्प्लीमेंट्री ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो. मतलब क्या है बताता हूं. कॉम्प्लीमेंट्री ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो का मतलब है साइन और कॉस ये दोनों एक दूसरे का कॉम्प्लीमेंट्री है. साइन कॉस में कन्वर्ट हो जाएगा, कॉस साइन में कन्वर्ट हो जाएगा, टैन कॉट में कन्वर्ट हो जाएगा, कॉट टैन में कन्वर्ट हो जाएगा, सेक सेक कोसेक में कन्वर्ट हो जाएगा और कोसेक सेक में कन्वर्ट हो जाएगा. एक तो ये चेंज होगा और दूसरा अ पॉजिटिव और नेगेटिव साइन will appear depending on quadrant in which angle alpha lies. अभी नहीं समझोगे, अब इसका मतलब क्या है वो समझो. कुछ एग्जांपल देखो, जैसे अगर मुझे निकालना है साइन पाई बाय टू प्लस थीटा की वैल्यू. पाई बाय टू प्लस थीटा किस क्वाड्रेंट में होगा? सेकेंड क्वाड्रेंट. सेकेंड में साइन पॉजिटिव होता है या नेगेटिव?
Positive. So plus, and sine will get converted into cos. Suppose रहता मेरा cos 3 pi by 2 minus theta. Quadrant 3. तो 3 pi by 2 minus theta. कौन सा quadrant होगा? Third quadrant. Third में cos positive होता है या negative? Negative. Minus. Cos will get converted into sine. दो मल्टीप्लिकेशन में. मान लो tan 7 pi by 2 minus theta. तो 7 pi by 2 minus theta. Third quadrant. Third में tan positive होता है या negative? Positive. Plus cos theta हो जाएगा. है ना? Suppose cos of 3 pi by 2 plus theta. Fourth quadrant. में cos positive होता है या negative? Positive. Cos will get converted into? Sine. So plus sine theta. तो आपको लग रहा है कि अगर ये रूल मुझे पता है, तो मैं इस तरह के इनफाइनाइट फॉर्मूले बना सकता हूँ खुद के? Yes, sir. जो कि स्कूल में हम लोग पढ़ते थे साइन 90 माइनस थीटा कॉस थीटा कॉस 90 माइनस थीटा साइन थीटा टेन 90 माइनस थीटा कॉस थीटा वो yes, सब sir. इस रूल को फॉलो करता है अगर ध्यान से देखोगे तो तो वो तो हमें याद हो ही गया बाय डिफॉल्ट. अब हम इस तरह के कोई भी फॉर्मूला बता सकते हैं अपने मन से बना सकते हैं यूजिंग दिस फॉर्मूला. मुझे जल्दी से साइन 120 डिग्री का वैल्यू बताओ कॉस 120 डिग्री का वैल्यू बताओ साइन 150 डिग्री का वैल्यू बताओ कॉस 150 डिग्री का वैल्यू बताओ जल्दी से. बट ये सब बताने से पहले एक काम करो इसको लिख लो. लिखा नहीं होगा आपने उसके बाद क्वेश्चन पे आते हैं. इसको पहले कॉपी कर लो.
Sir, can you scroll a little down? Sir, can you explain 10, 7, pi by 2 minus theta 1? सेवन पाई बाय टू माइनस थीटा किस क्वाड्रेंट में आएगा? एक बार नोटबुक में ऊपर देखो, कहाँ दिख रहा है सेवन पाई बाय टू? क्वाड्रेंट फोर, मतलब नीचे दिख रहा है। तो थ्री पाई बाय टू माइनस थीटा है या प्लस थीटा? माइनस थीटा। तो कौन सा क्वाड्रेंट होगा? क्वाड्रेंट फोर थर्ड होगा ना। सेवन पाई बाई टू माइनस थीटा मतलब सेवन पाई बाई टू से कम, तो थर्ड क्वाड्रेंट होगा ना। हाँ सर। पक्का? हाँ सर। तो थर्ड हो गया। तो थर्ड क्वाड्रेंट में टेन पॉजिटिव होता है या नेगेटिव? पॉजिटिव। पॉजिटिव तो प्लस, एंड टेन विल गेट कन्वर्टेड इनटू कॉट, तो प्लस कॉट। ओके सर, समझा। क्लियर? ये चारों बताओ फटाफट सॉल्व करके। सर हो गया। प्लस कॉट। हो गया सबका? यस सर। यस सर। ठीक है, तो फटाफट देखो मैं कर देता हूं, आंसर चेक कर लेना। साइन 120 मैं इसको लिख दूंगा, साइन 90 प्लस 30 120 सेकेंड क्वाड्रेंट, साइन पॉजिटिव होता है तो प्लस, और साइन का कॉस हो जाएगा तो कॉस 30, तो प्लस रूट 3/2 आंसर। यस सर। यस सर। इसको मैं लिख दूंगा साइन, सॉरी कॉस है ना, कॉस 90 प्लस 30 सेकेंड क्वाड्रेंट है, सेकेंड में कॉस नेगेटिव होता है तो माइनस, कॉस विल गेट कन्वर्टेड इनटू साइन, तो माइनस साइन 30 दैट इज माइनस हाफ। यस सर। साइन 150 तो इसको मैं लिख दूंगा साइन 90 डिग्री प्लस 60 डिग्री, 90 प्लस 60 सेकेंड क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव तो प्लस, कॉस 60 तो कॉस 60 प्लस 1/2, इसको लिखूंगा कॉस 90 डिग्री प्लस 60 डिग्री लिखूंगा। यस सर। तो ये हो जाएगा माइनस साइन 60 डिग्री, क्योंकि कॉस सेकेंड क्वाड्रेंट में नेगेटिव होता है तो माइनस रूट 3/2। यस सर। कुछ कॉन्फिडेंस आ रहा है? सर। यस सर। यस सर। थर्ड डाउट। थर्ड डाउट सर, स्क्रॉल इट अप वंस। बोलो क्या डाउट बोल रहे हो सर? माइनस करके लिख सकते हैं, मतलब साइन 120 को 180 माइनस 60 ऐसा करेंगे तो है। एक या हजार तरीका कर सकते हैं, जो मैंने अभी सिखाया है उस पे कह रहा हूँ। सर कैन यू स्क्रॉल इट अप वंस? सर आई हैव अ क्वेश्चन। या प्लीज सर, इन द थर्ड वन इट्स 60 डिग्री सर, हाउ इज दैट इन द सेकंड क्वाड्रेंट? Not 60, this is 150 degree.
ओह यस सर सॉरी माय मिस्टेक सर सर आपने ऊपर ऑड मल्टीपल ऑफ पाई बाय 2 देखा था तो ये 180 डिग्री प्लस उसमें काम नहीं करेगा ना नहीं करेगा उसके लिए दूसरा रूल है नीचे लिखा नोट ना तो उसमें वो भी बताता हूँ इवन मल्टीपल हो तो क्या करेंगे हम साइन 150 को 180 माइनस 30 से सॉल्व नहीं कर सकते थे ना इस तरीके से क्या कह रहे हैं 180 माइनस 30 से कर सकते हैं लेकिन ऐसे नहीं होगा वो कैसे होगा सिखाता हूँ नीचे वाले नोट में हाँ वही पूछना था ये एक बार लिख लीजिए हो गया लिख लिए सब आगे बढ़ो यस यस सर सेकंड अब जैसे तुम लोगों ने ही कहा कि मुझे 120 देख के 90 प्लस 30 से ज्यादा 180 माइनस 60 दिमाग में आता है तो आता है तो वैसे भी कर सकते हैं सो रूल टू ये ऑप्शनल है दोनों में से कोई एक लगा सकते हो जो तुम्हें मन करे सपोज कोई एंगल अल्फा है इसको मैं इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ पाई प्लस माइनस थीटा में देख पा रहा हूं ठीक है yes. तो क्या होता है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो रिमेन अनचेंज्ड मतलब साइन का साइन ही रहेगा कॉस का कॉस ही रहेगा टैन का टैन ही रहेगा ठीक है yes, sir. So trigonometric ratio will remain unchanged. Second, a positive or negative sign will appear depending on quadrant in which angle alpha lies. For example, सपोज मैं आपसे पूछूं साइन पाई प्लस थीटा किस क्वाड्रेंट का एंगल हुआ बोलो थर्ड में साइन पॉजिटिव होता है या नेगेटिव नेगेटिव माइनस साइन का साइन ही रहेगा Had it been sin pi minus theta? Second. It been cos 3 pi plus theta? Third में cos negative होता है Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. कुछ भी कर लो मान लो ये रहता tan थर्ड थ्री पाई तो लिख दो कुछ और लिख दो जो मन करे फाइव पाई माइनस थीटा सेकेंड क्वाड्रेंट सेकेंड में tan नेगेटिव माइनस tan थीटा सर माइनस थीटा है ना तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएगा ना कहाँ माइनस थीटा है बेटा tan फाइव थीटा अच्छा ओके समझो सो गोइंग बाय दिस आप इस तरह के इनफाइनाइट फॉर्मूला बना सकते हो यस सर है ना तो पहले इसको कॉपी कर लो इतना फिर आगे बढ़ते हैं सर
सर व्हाट इज दैट इन फर्स्ट लाइन सॉरी सर ऑन इन फर्स्ट लाइन व्हाट इज दिस आफ्टर इक्वल्स टू If alpha is equal to n pi plus minus theta, n is any integer, whether even or odd, doesn't matter. Yes, sir. Or we should say integral multiple of pi plus minus theta. N is integer. सर बोलो सर वो साइन साइन फर्स्ट वाला जो दिया ना साइन थीटा साइन पाई प्लस थीटा वो एक्सप्लेन करो ना वापस पाई प्लस थीटा किस क्वाड्रेंट में होगा अपने नोटबुक में देखो ऊपर जो लिखा है उसमें देखो पाई प्लस थीटा कहाँ पे दिख रहा है तुम्हें बोलो पाई प्लस थीटा एंगल किस क्वाड्रेंट में आएगा क्वाड्रेंट थ्री में आएगा ना क्वाड्रेंट थ्री में आएगा आएगा हाँ सर क्वाड्रेंट थ्री में साइन पॉजिटिव होता है या नेगेटिव नेगेटिव होता है तो माइनस लिख दिया साइन कॉस में कन्वर्ट होता है ना सर थप्पड़ लगाऊंगा वो पुराने रूल में वो नाइन पाई बाई टू प्लस माइनस थीटा में इस रूल में क्या लिखा है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो विल रिमेन अनचेंज्ड है ना समझ आया हाँ सर आया समझ डर गया मेरे थप्पड़ से घबरा मत ऐसे ही बोलता हूँ थप्पड़ तो नहीं लगाऊंगा मैं तुम्हें यहाँ से लाइव क्लास में रहता तो लगा देता लेकिन आप बढ़िया बढ़िया टिफिन लाता तो नहीं लगाता मैं तो लेनी है समझ आया कि नहीं किसने पूछा था समझ आया ठीक है वेरी गुड कॉपी कर लो जल्दी हेलो सर हाँ बोलो सर इंटीग्रल मल्टीपल का मतलब कैसे इंटीजर किसको कहते हैं एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ ये सबको इंटीजर कहते हैं हाँ यस सर इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ पाई का मतलब पाई टू पाई थ्री पाई फोर पाई फाइव पाई सिक्स पाई क्या बोलूं मैं अच्छा सर वैसे मैं समझ गया हूँ पर फिर भी एक बार अगर वो पाई के आगे इंटीजर होता है मतलब होल नंबर होता है तो साइन होएगा तो साइन ही रहेगा बस वो साइन चेंज होएगा मतलब साइन होएगा तो साइन ही रहेगा
पॉजिटिव नेगेटिव डिपेंड चेंज करता है, और अगर वहां एक इंटीजर या होल नंबर नहीं होगा तो फिर साइन का कॉस हो जाएगा, ऐसा होगा ना? होल नंबर नहीं, ऑड मल्टीपल ऑफ पाई बाय टू का प्लस माइनस होगा तभी, अपने मन से नहीं रूल बनाओ। ऑड मल्टीपल ऑफ पाई बाय टू, हाँ जैसे रूल वन में नोटबुक में नोट किया है कि नहीं चेक करूंगा मैं, जैसी बात कर रहा है आई डाउट कि तुमने नोट किया है, नोट किया है, दिखाएगा नोटबुक अभी? हाँ हाँ सर दिखा है। ठीक है ठीक है, आगे बढ़ो। यस सर। तो क्या करो, तुम्हारे कॉन्फिडेंस के लिए, सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे कॉन्फिडेंस के लिए, ये जो तुमने अभी किया था पुराने मेथड से, दैट इज फर्स्ट रूल वाले मेथड से, इसी को अब इस रूल से मुझे करके बताओ, और देखो सेम आंसर आता है या नहीं। समझ गए आप लोग मैंने क्या बोला? यस सर। कोशिश की। यस सर।
हो गया सबको, आ गया आंसर? यस सर। सेम आंसर मैथ्स किया? हाँ सर। वेरी गुड, बधाई हो। साइन 120 डिग्री कितना आया? प्लस रूट थ्री अपॉन अरे वाह, सबको आया या बताने की जरूरत है? कॉस 120 कितना आया? माइनस माइनस 1/2। साइन 150 कितना आया? प्लस प्लस 1/2। कॉस 150 कितना आया? माइनस माइनस रूट थ्री बाय टू। अरे वाह, सबको आ गया, मुझे बताने की जरूरत नहीं। कैन यू शो द फर्स्ट वन? ओ माय गॉड, तुमने अब दुखी कर दिया। चलो तो सब बताता हूँ। आई थॉट यू ऑल माइट हैव अंडरस्टूड बाय नाउ, बट एनीवे, साइन 120 कैन बी रिटन एज साइन 180 डिग्री माइनस 60 डिग्री ऑल्सो। यस सर। तो सेकेंड क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव होता है तो प्लस, और साइन का साइन ही रहेगा तो साइन 60 डिग्री। साइन 60 इज रूट थ्री बाई टू, सो प्लस रूट थ्री बाई टू। आंसर कॉस 120, अगेन दिस कैन बी रिटन एज कॉस 180 माइनस 60। सेकेंड क्वाड्रेंट में कॉस नेगेटिव तो माइनस कॉस 60, कॉस 60 इज 1/2, सो दिस इज माइनस 1/2। साइन 150, 150 कैन बी रिटेन एज 180 माइनस 30, सो दिस इज प्लस कॉस प्लस साइन 30। That is plus 1/2. This is cos 180 degree minus 30 degree. Second quadrant में cos negative, so minus cos 30 degree. तो ये आपका हो जाएगा minus root 3/2. कोई doubt किसी को? No sir. हाँ sir. No sir. आगे बढ़ते हैं। तो ये कुछ बेसिक ट्रिग्नोमेट्री है जो आपको जानना जरूरी था वेक्टर स्टार्ट करने से पहले। अब आते हैं वेक्टर स्टार्ट करते हैं फिजिक्स से। फिजिकल क्वांटिटी का नाम सुना है? यस सर। यस सर। यस। द क्वांटिटी व्हिच कैन बी मेजर्ड। क्या मतलब हुआ इस बात का? Suppose there is a definition like a quantity that can be measured is a physical quantity. It means there must be some other quantities also which can't be measured, isn't it? है ना, तभी ये definition आया है ना बेटा? Yes sir. Yes, इसको मेजर नहीं कर सकते हैं, बताइए एक बार। कुछ एग्जांपल बताइए। बोलना भाई। क्या सर? जैसे तुम लोगों ने कहा एनीथिंग दैट कैन बी मेजर्ड, किसी चीज को मेजर करेंगे तो उसके साथ उसका यूनिट ऑफ मेजरमेंट भी होगा। यस सर। यस सर।
और कुछ वैल्यू भी होगा होगा ना, जैसे मैं अगर कहता हूं कि मास 50 केजी है तो इसमें न्यूमेरिकल वैल्यू भी है और यूनिट ऑफ मेजरमेंट भी है। यस सर। तो यूनिट ऑफ मेजरमेंट भी है और मैग्नीट्यूड भी है, मतलब क्वांटिफाइड वैल्यू भी है, तो ये मास एक फिजिकल क्वांटिटी होगा, इसमें कोई डाउट नहीं है ना। तो जैसा मैंने कहा कि अगर ऐसा डेफिनेशन है फिजिकल क्वांटिटी का दैट एनीथिंग दैट कैन बी मेजर्ड, इट मीन्स देयर मस्ट एग्जिस्ट सम क्वांटिटीज विच कैन नॉट बी मेजर्ड, तभी ऐसा डेफिनेशन बना ना, अदरवाइज क्या जरूरत थी ऐसा डेफिनेशन बनाने की। तो उसके कुछ एग्जाम्पल मुझे बताइए, मैंने ये कहा यूनिवर्स टाइम इंटेलिजेंस इमोशंस। हाँ इमोशंस, जैसे मैं तुमसे पूछूं कि आज तुम कितने दुखी हो तो ये नहीं कह सकते हो कि आज मैं 20 यूनिट दुखी हूँ या आज मैं 30 यूनिट हैप्पी हूँ, कोई मतलब है इन बातों का? नहीं सर। नो सर। तो ये सब हो गया, ये सब फिजिकल क्वांटिटी नहीं है, नॉन फिजिकल क्वांटिटी है, साइंस में इसका कोई स्थान नहीं है। सो इन साइंस वेदर इट इज फिजिक्स केमिस्ट्री और व्हाट व्हिचएवर सब्जेक्ट, दीज थिंग्स कैन नॉट बी मेजर्ड, इट मीन्स इसको हम लोग साइंस में कहीं लेना देना नहीं है, ये अपना साइकोलॉजी वगैरह में पढ़ते रहेंगे नॉन फिजिकल क्वांटिटी अलाउड। सो इमोशन इज वन सच गुड एग्जाम्पल, समवन हैज सेड कि तो इमोशन को हम मेजर नहीं कर सकते हैं तो वो फिजिकल क्वांटिटी नहीं होगा, बिकॉज 20 यूनिट हैप्पी और 30 यूनिट हैप्पी और 20 यूनिट दुखी, सब बातों का कोई मीनिंग नहीं है। ठीक है। यस सर। अब ये जो फिजिकल क्वांटिटीज होती है फिजिक्स में नहीं, मतलब ये जो फिजिकल क्वांटिटी होती है, इस फिजिकल क्वांटिटी को ब्रॉडली हम लोग दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, फिजिकल क्वांटिटीज को ब्रॉडली हम लोग दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, एक को कहते हैं वेक्टर और दूसरे को कहते हैं स्केलर। नाम सुना होगा? यस सर। क्या होता है वेक्टर? सर वेक्टर मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन पे डिपेंड करता है, मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन बोथ होता है रिप्रेजेंट। तो वेक्टर में बट सर वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन को फॉलो करता है, वेक्टर में मैग्नीट्यूड होता है और डायरेक्शन होता है, और स्केलर में मैग्नीट्यूड होता है डायरेक्शन नहीं होता है था? इंडिपेंडेंट ऑफ इट्स डायरेक्शन। पार्टली ट्रू है। यस सर, वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन भी फॉलो करना चाहिए। एडिशन के अलावा भी, एडिशन केवल थोड़े ना, एडिशन है, सब्ट्रैक्शन है, मल्टीप्लिकेशन है, बहुत कुछ है ना, समझो ध्यान से। फिजिकल क्वांटिटी तो दोनों है, चाहे वेक्टर हो या स्केलर हो। यस सर। स्केलर का स्पेलिंग मैंने सही लिखा है? स्केलर का स्पेलिंग सही लिखा है मैंने? मुझे नहीं पता। इसे तो फिजिकल क्वांटिटी है, इसमें तो कोई डाउट नहीं, और फिजिकल क्वांटिटी है तब तो फिजिकल क्वांटिटी के डेफिनेशन से ही मैग्नीट्यूड तो होगा ही होगा, चाहे वेक्टर हो या स्केलर हो, है ना? यस सर। रही बात डायरेक्शन की, तो वेक्टर में डायरेक्शन
डिफाइंड होता है, डिफाइंड एंड यूनिक क्या मतलब है अभी सीखेंगे। जो स्केलर होता है, स्केलर में डायरेक्शन या तो नहीं होगा, एब्सेंट होगा, या हो भी सकता है बट वो इल डिफाइंड होगा। इल डिफाइंड का मतलब मल्टीपल डायरेक्शन होगा। क्या मतलब है सिखाऊंगा अभी एग्जांपल से। इसके साथ साथ किसी भी फिजिकल क्वांटिटी के साथ जो हम मैथमेटिकल ऑपरेशन करेंगे उसमें वेक्टर के केस में दे फॉलो वेक्टर अलजेब्रा। For their mathematical operations, ये वेक्टर अलजेब्रा क्या है? तो ये वेक्टर अलजेब्रा वही है जो हम इस पूरे चैप्टर में पढ़ेंगे। वेक्टर एडिशन, वेक्टर सब्ट्रैक्शन, वेक्टर मल्टीप्लीकेशन, इस सारे मैथमेटिकल ऑपरेशन को मिला के हम लोग वेक्टर अलजेब्रा कहते हैं। इसमें क्या है कि ये वेक्टर अलजेब्रा को फॉलो नहीं करता है। तो जब हम कहते हैं वेक्टर अलजेब्रा को फॉलो नहीं करता है, इसका ये मतलब है कि वो किसको फॉलो करता है? तो नॉर्मल अलजेब्रा जो आप लोग पढ़ते आ रहे हो, 2+3 5, 2 × 3 6, या कोई दूसरा अलजेब्रा। दूसरा अलजेब्रा भी होता है, टेंसर अलजेब्रा होता है। स्केलर विथ डायरेक्शन को टेंसर कहते हैं। तो आपके सिलेबस में नहीं है, आपके सिलेबस में दो ही क्लासिफिकेशन है, कोई चीज वेक्टर है और वेक्टर नहीं है तो स्केलर है। बट फर्दर आगे जाके जब पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पे पढ़ोगे तो स्केलर में भी दो तरह के होते हैं, एक नॉर्मल स्केलर जिसमें डायरेक्शन नहीं है और एक स्केलर जिसमें डायरेक्शन है, उसको हम लोग टेंसर क्वांटिटी कहते हैं। तो उसके अलग मैथमेटिक्स है, अलग अलजेब्रा है, अपने को पढ़ना नहीं है, नाम भी नहीं जानना है, बट जस्ट ऐसे ही बता रहा हूँ। हाँ, ये पक्का है कि ये वेक्टर अलजेब्रा नहीं फॉलो करता। वेक्टर अलजेब्रा नहीं फॉलो करने का सिंपल एग्जाम्पल बताता हूँ। जैसे एक मास है 5 kg का और एक मास है 2 kg का, तो ये दोनों मिलाकर 7 kg होगा हमेशा। Yes, sir. बस ऐसे सोचो कि मुझे कोई 5 N फोर्स से राइट में पुल कर रहा है और 2 N फोर्स से कोई लेफ्ट में पुल कर रहा है, तो मुझ पर टोटल फोर्स कितना लग रहा होगा? 3 N टू द राइट। कितना लग रहा होगा? 3 N लग रहा होगा। 3 N टू द राइट। तो आपने देखा यहाँ पर 5 और 2 मिलके 7 नहीं होता है, 3 होता है, मतलब 3 हुआ इस पर्टिकुलर एग्जांपल में। तो कुछ और भी होता होगा, डिपेंड करता है कैसे लग रहा है। तो ये नॉर्मल अलजेब्रा तो फॉलो नहीं किया ना? यस सर। तो ये जस्ट एक सिंपलेस्ट एग्जांपल है जिसके थ्रू मैं बताना चाहता हूँ कि वेक्टर के केस में 5 और 2 मिलके 7 नहीं होता है, कुछ और भी हो सकता है, वो हर केस में अलग अलग डिपेंड करता है। और 5 और 2 मिलके अगर 7 होगा हमेशा, तो उसको हम लोग नॉर्मल अलजेब्रा बोलेंगे। तो स्केलर क्वांटिटी उसको फॉलो कर सकता है बट वेक्टर क्वांटिटी उसको फॉलो नहीं करता। यहाँ तक कोई डाउट? नो सर। तो फटाफट से इतना कॉपी कर लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं।
सर डिजिटल क्वांटिटीज के डेफिनेशन में एंड के बाद क्या लिखना है इसमें बेटा विच कैन बी मेजर्ड एंड डेफिनेशन में एनीथिंग दैट कैन बी मेजर्ड एंड एक्सप्रेस्ड विद मैग्नीट्यूड एंड यूनिट ऑफ मेजरमेंट सर सर बोलो हो गया सर वो वेक्टर्स के कॉलम में मैथमेटिकल के बाद क्या है ऑपरेशन सर बोलो तो स्केलर्स के कॉलम में सेकंड पॉइंट डायरेक्शंस फर्स्ट एब्सेंट और सेकंड वाला सेकंड इल डिफाइंड और मल्टीपल डायरेक्शंस ओके थैंक यू Done, sir. आगे बढ़ो yes. अब ये जो दो पॉइंट मैंने लिखा है इल डिफाइंड डायरेक्शन यूनिट डायरेक्शन ये सब कहाँ यूनिट ये सब थोड़ा कुछ एग्जांपल के थ्रू समझते हैं जैसे जैसे प्रेशर जानते हो तुम लोग फोर्स पर यूनिट एरिया यस सर यस यस सर सबको मालूम है हाँ सर ये वेक्टर है या स्केलर है यस वेक्टर वेक्टर है प्रेशर समझते हैं जरा ये वेक्टर है या स्केलर है
एक बार जरा समझने की कोशिश करते हैं। समझने की कोशिश ऐसे करते हैं कि सपोज ये एक सरफेस एरिया है, ये एक सरफेस है स्केलर वाला, पता नहीं देखते हैं, मुझे भी नहीं मालूम, हम भी सीख, मैं भी सीखूंगा तुम लोगों के साथ अभी। और सपोज एक फोर्स एफ इस पर लग रहा है ऐसे, तो फोर्स एफ इस पर लग रहा है, क्रॉस सेक्शनल एरिया इसका ए है, तो इस पर प्रेशर की वैल्यू होगी फोर्स अपॉन एरिया मैग्नीट्यूड, और डायरेक्शन किधर होगा, नीचे की ओर होगा। यस सर, यस सर। अब दूसरा देखो, सपोज ये एक कंटेनर है और इस कंटेनर में कोई लिक्विड है। पास्कल लॉ पढ़े हो तुम लोग बचपन में? यस सर, यस सर। व्हाट? तो यहाँ लिक्विड के इस पॉइंट पर अगर देखें तो प्रेशर हर डायरेक्शन में होता है, यही पास्कल लॉ था। यस सर, यस सर। हर डायरेक्शन में भी होगा और सेम मैग्नीट्यूड का भी होगा, ऐसा कुछ पास्कल लॉ था। यस सर। तो फर्स्ट केस में जैसे प्रेशर का डायरेक्शन यूनिक दिख रहा है, सेकेंड केस में मल्टीपल दिख रहा है। हाँ सर, सेम टाइम पर। हम्म, तो आपको जानकर यह आश्चर्य होगा कि प्रेशर ऑन अ सॉलिड इज अ वेक्टर क्वांटिटी, बट प्रेशर इन अ लिक्विड is a scalar quantity. Reason क्या हुआ इसका? Direction. Undefined direction. हाँ, multiple direction. Multiple directions. और ill-defined भी है। अगर मैं यहाँ पर लेता हूँ तो चारों ओर है, bottom most point पे लूंगा तो केवल फर्स्ट हाफ में ही दिखेगा, समझ रहे हो? तो इसकी वजह से ये, तो कोई अगर पूछे प्रेशर वेक्टर है या स्केलर, हम नहीं कह सकते जब तक हमें पता नहीं है कि वो प्रेशर सॉलिड पे पूछ रहा है या लिक्विड पे पूछ रहा है। समझे आप लोग? यस सर, यस सर। सबको ये बात समझ आई? यस सर। व्हाट अबाउट गैस? Gas is also same as fluid. In physics, gas and liquid both be categorized as a fluid. Same situation as given in B. Okay, sir. Jaldi copy karo. Jaldi, jaldi, jaldi.
आगे बढ़ू? यस सर। यस सर। इलेक्ट्रिक करंट का नाम सुना है? यस सर। वो वेक्टर होता है या स्केलर? स्केलर। स्केलर। स्केलर है इलेक्ट्रिक करंट। क्यों? क्योंकि डायरेक्शन because it flows in the direction opposite to the flow of electrons. But vector. Vector होगा. Scalar. Sir, scalar होना चाहिए ना. अभी देखते हैं दो मिनट. Suppose ये एक वायर है. इस वायर में करंट फ्लो कर रहा है, उसको हम मेजर कर सकते हैं? 2 एम्पियर, 3 एम्पियर, 4 एम्पियर, कुछ भी? yes. तो मान लो 5 एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है, तो मैग्नीट्यूड है? यस सर। यस सर। यस सर। और वायर में किधर जा रहा है ये भी पता है, राइट से लेफ्ट जा रहा है या लेफ्ट से राइट जा रहा है, हमें पता है इलेक्ट्रिक करंट किधर जा रहा है? Yes, sir. Yes, sir. तो डायरेक्शन भी डिफाइंड है यूनिकली? यस सर। यस। यहाँ तक कोई दिक्कत? नो सर। नो सर। नो सर। अब इसमें थोड़ा आगे बढ़ते हैं। अब सोचो कि ये एक दूसरा वायर है, सपोज एक दूसरा वायर है, इस वायर में भी करंट फ्लो हो रहा है, किधर भी हो सकता है, राइट लेफ्ट जिधर मन करे, मान लो मैंने इधर ही बना दिया, ये करंट कितना बना दो? 10 एम्पियर मान लो। एक वो और वायर है जो इन दोनों के जंक्शन से जा रहा है, तो इसी के साथ टच में है मान लो, इसको कोई और कलर दे देता हूं, सब हो जाता। तो इसमें करंट कितना होगा? 15 एम्पीयर नहीं होगा, न कम न ज्यादा? नॉर्मल एलजेब्रा। कैसे? किरचॉफ जंक्शन रूल है ना? यस सर। तो 10 और 5 मिलके तुम कुछ भी कर लो, वायर को कैसे भी घुमा लो, कुछ भी कर लो, 15 ही होना है। यस सर। अगर मैं यहाँ पर एक एमीटर लगा दूं तो उसमें 15 एम्पियर की ही रीडिंग आएगी। यस सर। तो इलेक्ट्रिक करंट में मैग्नीट्यूड भी है, डायरेक्शन भी यूनिकली डिफाइंड है, लेकिन ये नॉर्मल एलजेब्रा को फॉलो कर रहा है, वेक्टर एलजेब्रा को नहीं, इसलिए स्केलर क्वांटिटी है। समझ आया? यस सर। यस सर। यस सर। सो इन स्पाइट ऑफ हैविंग बोथ मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन, इलेक्ट्रिक करंट इज अ स्केलर क्वांटिटी। एज it follows linear algebra। समझ आया आपको? yes,
पॉइंट बोल रहा था कि वेक्टर क्वांटिटी होने की तीन शर्त है. पहला शर्त मैग्नीट्यूड होना चाहिए, दूसरा शर्त वेल डिफाइंड डायरेक्शन होना चाहिए, और तीसरा शर्त कि उसको वेक्टर अलजेब्रा फॉलो करना चाहिए. ये तीनों शर्त जब जस्टिफाई होगा तभी हम किसी को वेक्टर क्वांटिटी बोलेंगे. ठीक है? यस सर. सर तो स्केलर ही हो या फिर टेंसर क्वांटिटी हो वो आप अपने जो बोल रहा वो. तो इसको आप कॉपी कर लो नोट टू को. नोट वन तो कर चुके हो शायद. यस सर. नोट टू इसको कॉपी कर लो. चलो कोई पीछे से बोला टेंसर है क्या है, तो बेटा खाली अभी आपने टेंसर का नाम सुना है. ठीक है, ऐसे नहीं बोलते. आपके आपके सिलेबस में एनीथिंग विच इज नॉट वेक्टर इज अ स्केलर. और थोड़ा और पढ़ लिख लोगे तो इवन वेक्टर इज अ टेंसर ऑफ जीरो ऑर्डर. तो जब तक टेंसर के बारे में सब कुछ नहीं पता हो नहीं बोलना चाहिए. टेंसर क्वांटिटी, टेंसर का जो मैथमेटिक्स है वो अलग है, आपके सिलेबस में नहीं है. नाम सिर्फ इसलिए बता दिया क्योंकि बहुत सारे लोग टीचर टीचिंग में भी बच्चे भी सब लोग थोड़ा सा जो एक आध वर्ड पढ़ लेते हैं वो बोलते हैं अरे तो टेंसर है टेंसर है. तो कल को कोई टेंसर बोल दे तो तुम टेंशन में ना आ जाओ, इसके लिए मैंने नाम बता दिया है. और कल को कोई तुम्हें टेंसर बोल दे तो उसको एक लाइन बोल देना कि व्हेन वेक्टर इज अ टेंसर ऑफ जीरो ऑर्डर, तो उसके बाद वो कुछ नहीं बोलेगा. वेक्टर इज अ टेंसर ऑफ जीरो ऑर्डर. सॉरी, वेक्टर इज अ टेंसर ऑफ जीरो ऑर्डर. जीरो ऑर्डर. हाँ, टेंसर अलग अलग ऑर्डर में डिफाइंड होते हैं, तो इसीलिए आपको टेंसर का क्लासिफिकेशन नहीं पढ़ना है. आपके लिए जो वेक्टर नहीं है और फिजिकल क्वांटिटी है सब स्केलर है. क्लियर? यस सर. यस सर. चलो कॉपी कर लो, और कॉपी होते जाए तो आप लोग लीव कर सकते हैं. आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं. कॉपी करते जाइए और एक एक करके लीव करते जाइए. बाय सर. थैंक यू. बाय सर. थैंक यू सर. बाय सर. थैंक यू सर. थैंक यू सर. बाय सर. थैंक यू सर. बाय. थैंक यू सर. थैंक यू सर. थैंक यू सर. थैंक यू. बाय सर. थैंक यू सर. थैंक यू सर. बाय. Bye sir. Thank you sir. Yeah, bye. Bye, bye sir. Thank you sir. Bye, bye sir. Bye bye. Welcome. हाँ नहीं बेटा, कोई किसी ने पूछा होमवर्क? अभी कोई होमवर्क नहीं है. नेक्स्ट लेक्चर ऑनवर्ड्स होमवर्क मिलना शुरू हो जाएगा. ओके सर.